राइट टू रिपेयर एक न्यू लॉ इंडिया में आ चुका है। आप अपना स्मार्टफोन या कोई भी दूसरा प्रोडक्ट थर्ड पार्टी स्टोर में जाकर उसको रिपेयर कर सकते हैं और ब्रांड इस पर ऑब्जेक्ट भी नहीं कर सकती है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट हमारी गवर्नमेंट द्वारा लाइव हो गई है। वहां पर आप देखोगे कि बहुत सारी ब्रांड्स ने अपने आप को इस लॉ में रजिस्टर कर दिया है। वहां पर जाकर आप अपने डिवाइस की इंफॉर्मेशन सर्च कर सकते हैं और उनमें हर पार्ट्स में कितना कॉस्ट है वो भी इंफॉर्मेशन वहां पर निकाल सकते हैं। इतना ही नहीं, अगर वो प्रोडक्ट का कोई भी पार्ट ब्रांड के पास नहीं है तो वो उनको आपके लिए ऑर्डर देना पड़ेगा या पूरा के पूरा प्रोडक्ट रिप्लेस करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इन चीज़ों के लिए कभी कोई ब्रांड रिफ्यूज कर देती है तो आप उनको ये वाली वेबसाइट दिखा सकते हैं। इसमें और भी बहुत सारी ब्रांड्स जो अपने आप को रजिस्टर करने वाली है।